ए चांद, मेरा एक छोटा सा काम कर दे। जो खत लिखा है मैंने वो पैगाम मेरी जान के नाम कर दे। मैंने कहा था उसे कि जब वो चांद को देखेगी तो मैं उसे नजर आऊंगा, और जब जब वो चांद को नजर आएगी तब तब मैं उसे अपने पास पाऊंगा। रात होते ही आज भी वो तुझे देखने के लिए आएगी। पहले मुस्कुराएगी थोड़ा, फिर बाद में आंसू बहाएगी। आज रात रुक कर तू मेरा ये काम कर देना। दूर कहीं शहर की छत पर वो बैठी होगी, ये पैगाम तू उसके नाम कर देना। उससे कहना कि वो रोया ना करे, घंटों अकेली बैठकर वो मेरी याद में इस तरह खोया ना करे। वो पहले जैसे खुलकर हंसती क्यों नहीं, जिसकी हर बात में सब ठीक हो जाएगा था, आज उसकी ही आंखों में उम्मीद चमकती क्यों नहीं। वो याद करे वो पल जब उसने कहा था कि हमें एक दूसरे के लिए खुश रहना होगा। खुद वो रो रही थी और मेरे आंसू पोंछते हुए कहा था उसने कि तुम्हें मेरे लिए इस गम को सहना होगा। फिर क्यों उसके चेहरे से लगता है कि जैसे वो सब कुछ खो चुकी है। वो जो कभी हुआ करती थी वो अब नहीं रही, जब से वो किसी और की हो चुकी है। उसे कहना कि मैं सिर्फ उसी का हूं, फिर वो घबरा क्यों रही है। मैं उसका साथ कभी नहीं छोड़ूंगा, फिर वो आंसू क्यों बहा रही है। उसे कहना कि आज भी मैं उसकी याद में खोया रहता हूं। लोग समझते हैं कि जागा हूं मैं, पर मैं उसके सपनों में ही सोया रहता हूं। उसे कहना कि मेरी बाइक की पिछली सीट पर सिर्फ उसका ही हक रहेगा। मेरे घर की दीवारों से लेकर मेरे दिल का हर कोना सिर्फ उसका ही नाम कहेगा। उसे कहना कि मैंने उसकी मजबूरी को कभी बेवफाई का नाम नहीं दिया। मैं जानता हूं कि वो भी मुझसे कितना प्यार करती थी, इसलिए अपनी बर्बादी का उस पे इल्जाम नहीं दिया। उसे कहना कि मैं खुश हूं और बताना कि उसके गम में मैं डूबा भी नहीं। वो भी हमेशा खुश रहे और जब भी ढूंढेगी मुझे उसे मिलूंगा उसके पास ही कहीं। साथ में कहना उसे कि मैं अब उसकी याद में शायरी लिखने लगा हूं, कुछ अपने जैसे टूटे लोगों की उम्मीद में दिखने लगा हूं। मेरी लिखी शायरी में जिक्र उसी का होता है। ऊपर से लब हंसते रहते हैं मगर अंदर से दिल रोता है। चांद, तुम मेरी जान से कहना कि उसकी मुस्कान बहुत प्यारी है। वो इसे हमेशा सजाए रखे क्योंकि वो इस जग से न्यारी है। उसे कहना कि जिंदगी की आखिरी सांस तक मैं सिर्फ उसी से प्यार करूंगा। वो जिस भी पड़ाव पर लौट कर आएगी मंजूर है मुझे, मैं तब तक उसका इंतजार करूंगा।